हमें बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं हो छोटने हो। अरे कहना क्या चाहते। तो एक हिलावे से तब बजाओ तो एक यहाँ 2 इंची का स्पीकर बैठे वाला लियो तो यहाँ पे छोड़ दिलियो नहीं बढ़िया लगलो तो एक यहाँ पे सार देबो। और सबसे पहले एक खोलबो 8 इंची स्पीकर हो एक खोलबो तबे ना यहाँ पे तबे ना एक मशीन निकलतो तबे ना किक करबो। सबसे पहले यहाँ खोल दे लियो गाड़ी 4 गो स्क्रू और यहाँ से खोलने के बाद अंदर देखा कितना भरल हो। तो सबसे पहले हम एक यहाँ पे वॉल्यूम भी अंदर ही रख दे रही हो तो एक निकालबो वॉल्यूम में सब प्रॉब्लम हो लगत तो निकालत हो। यहाँ पे देखा कनेक्शन कैला के बाद कैसे हमिंग आवत हो ज़्यादा और यहाँ से प्रॉब्लम हो देखा ये वाइट वायर हो यहाँ पे गेल ओकरे में प्रॉब्लम हो एक चेंज करबो तब अच्छा आवाज़ अतो नहीं तो यहाँ से काट के फिर से एक जोड़ के देखत हो। देखिए यहाँ पे सोल्डिंग कर चुके हैं वही आर्टिल कर खाली किए हैं और इससे हम जैसे था वैसे ही करने वाले हैं और एक दाना हमिंग एक भी नहीं आ रहा है। और अभी गाना प्ले करते हैं। गाना प्ले करते हैं गाना प्ले है यहाँ पे लाइन इनपुट करते हैं।